हेलो एवरीवन, माय यूट्यूब चैनल डॉक्टर आर के चौहान मेडिसिन ज्ञान में आपका स्वागत है, जहां पर आपको मिलती है मेडिसिन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। आज हमने इस वीडियो में जिस सिरप का बात करने वाले हैं, सिरप का नाम है जोशीना कफ सिरप। आज हमने इस वीडियो में जोशीना कफ सिरप के यूजेज, साइड इफेक्ट, मैन्युफैक्चर और प्राइस की बात करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सबसे पहले जोशीना कफ सिरप के यूजेज की बात करें तो इस सिरप का यूज साधारणतः किसी प्रकार की खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है, जैसे कि सूखी खांसी, काली खांसी, बलगम वाली खांसी, धसका, गले में खराश। इन सभी प्रॉब्लमों को दूर करने के लिए जोशीना कफ सिरप का यूज किया जाता है। इस कफ सिरप का रिजल्ट भी बेस्ट होता है। हर तरह की खांसी में आराम देने के लिए रामबाण सिरप होता है। गाइस, आपको बता दें, जोशीना कफ सिरप एक हर्बल कफ सिरप या आयुर्वेदिक कफ सिरप होता है, जिसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होता। अगर कुछ साइड इफेक्ट होता भी है तो थोड़ा बहुत होता है, जैसे कि पेट में दर्द या सर में दर्द जैसी कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम हो सकती है। जोशीना कफ सिरप के मैन्युफैक्चर की बात करें तो हमदर्द लेबोरेटरी इंडिया प्राइवेट लिमिटेड द्वारा इस कफ सिरप को मैन्युफैक्चर किया जाता है। जोशीना कफ सिरप के प्राइस की बात करें तो 100 ml की एक बोतल 80 रुपये में आपको किसी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। अगर जोशीना कफ सिरप के बारे में ये छोटी सी इंफॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटे को बजाएं। थैंक यू टू वॉचिंग।